सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है वंश और आज हम एक ऐसे स्पीकर की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जो अपने प्राइस के साथ साथ अपनी परफॉर्मेंस में भी काफी अच्छा है। ये रहा हमारा वो स्पीकर। सो ज्यादा समय ना लगाते हुए शुरू करते हैं। टैग बर्नर वाली फीलिंग आ रही है मुझे। ज्यादा समय ना लगाते हुए शुरू करते हैं इस स्पीकर की अनबॉक्सिंग। सो ये रहा हमारा Amazon का डिब्बा जिसमें हमारा सेक्सी स्पीकर है। कोरोना चल रहा है ना, वैसे कोरोना ना हो जाए मुझे। सो ये रहा हमारा Amazon का दिया हुआ डिब्बा जिसमें हमारा स्पीकर है। कोई बात नहीं मेरे दोस्त, तुझे जल्दी बाहर निकालेंगे। सो ज्यादा वक्त न लगाते हुए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। इसे देखकर मुझे एक कहावत याद आ रही है, डिब्बे में डिब्बा, डिब्बे में स्पीकर, स्पीकर में आरजीबी। आरजीबी में क्या होता है? लाइटें। आरजीबी में एलईडीज। तो ये रहा हमारा स्पीकर का बॉक्स। हम इसके अंदर देखते हैं क्या है। कतई पन्नी पुन्नी आती हुई मैं निकल गया। Oh my God, he's कतई सेक्सी। सो ये रहे हमारे स्पीकर। सो मेन पॉइंट पर आते हैं। अगर आप इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करोगे तो प्राइस के हिसाब से काफी ठीक है। नहीं मतलब 650 के अंदर तुम्हें क्या ही दे दे कंपनी। सो आगे बढ़ने से पहले आओ चेक करते हैं इनकी साउंड क्वालिटी। अगर हम इनकी साउंड क्वालिटी की बात करें तो ये काफी एवरेज है। मतलब अगर आप डीजे वाले भैया हो तो आपके लिए तो ये कतई भी नहीं है। बड़ा वाला स्पीकर लो तुम, अच्छे रहोगे। ये बच्चों वाले हैं। अगर हम इनकी लुक की बात करें तो यार ये काफी सेक्सी है। मतलब एक तो तुम्हें आरजीबी दे रही है कंपनी और दूसरा इसके ऊपर वॉल्यूम अप डाउन करने वाला दे रही है। क्या ही चाहते हो तुम यार 650 रुपए में। सो इन स्पीकर की मुझे सिर्फ दो बहुत गंदी बात लगी। एक तो ये कि इनकी जो तार है ना बहुत ज्यादा छोटी है, और दूसरा अगर आपने कंप्यूटर अपना ऑफ कर दिया है मतलब शट डाउन, तो यार ये ऑफ नहीं होंगे। तुम्हें ये जो यूएसबी जो केबल है ना, ये से आपको निकालना पड़ेगा यूएसबी पोर्ट को, तभी जाके इसकी एलईडी बुझेगी, नहीं तो ये बुझेगी नहीं। मतलब जगमगाहट क्या बोल रहा हूं मैं। साउंड क्वालिटी के बारे में तो मैंने आपको बता दिया है। मतलब ये काफ़ी एवरेज है। मतलब आपने फिल्म देखनी है तो ठीक है। अगर आप डीजे वाले भैया बन रहे हो, पहले भी कह चुका हूँ, नहीं है आपके लिए ये 650 के अंदर ठीक है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम इस तरह की वीडियो लाते रहते हैं।